हेलो एवरीवन। आपको बताया था कि मैं हो सके तो मेरी वजह से डेली व्लॉग स्टार्ट करने वाली हूँ। तो चलो आज से स्टार्ट करते हैं। अभी क्या है, कितना टाइम हुआ है, शायद 11 बजे है और मेरा सारा काम है वो बाकी है। ट्यूशन था सुबह का, जो ट्यूशन का काम फिनिश कर दिया है। आपको तो पता ही है कल यहाँ पे सेलिब्रेशन था और जैसे कि विसर्जन हमने कर लिया। विसर्जन की बात क्या है कि बच्चों को खाने पे बुलाया था, बहुत सारे बच्चे आए थे, बहुत एंजॉय किया। और हाँ, मेरी मामा की लड़की है वो भी आई थी, तो उसे भी खाना खिलाया था और सबने खाना खाया था। मैंने ही नहीं खाया था क्योंकि मेरा फास्ट था और आज भी मेरी पूर्णिमा का है, तो मैंने आज भी नहीं खाना खाया है। आज शाम को जब हमारी कुलदेवी की प्रसाद होती है ना, वही खाना खा के मैं प्रसाद खा के ही उपवास छोड़ती हूँ। बहुत सालों से कर रही हूँ और वही मेरा कंटिन्यू रूटीन है, अभी भी वही करूँगी मैं। तो अभी क्या है कि देखिए चावल कितने सारे बचे हैं, तो इसे फेंकना नहीं है। चावल में से भी मैं कुछ बना लूँगी। थोड़ी दाल बची है और काम सारा बाकी है। इसके अलावा पूरा घर फैला बिखरा हुआ है। देखिए ये भी काम बाकी है। बर्तन, मंदिर के बर्तन हैं और वो बाल्टी है, उसमें कपड़े हैं जो भी मैंने डेकोरेशन पर्पज़ से यूज़ किए थे मंदिर के लिए, वो सारे वॉश करने हैं। क्योंकि वो मशीन में वॉश नहीं करने हैं, हैंड से करने हैं। वो हैंड वॉश करके मैं रखूँगी। और जो कल मैंने सामान लिया था, मीन्स जो भी यूज़ किया था मंदिर में सब बच्चों को खाना खिलाने में, फिर बनाने के लिए, तो वो सब भी फैला हुआ है। देखिए यहाँ पे है, फिर ये सारा मुझे रखना है अभी। ये डिश वगैरह है, ये सब मैं अभी धीरे धीरे से करूँगी। हाँ, और उसके अलावा जो भी खाना बचा है, उसमें से मैंने ये बनाई है खीर, जो मेरे गोपाल को पसंद है। और ये है चावल में से हम हमारी गुजराती में गैस बोलते हैं। तो ये बनाया है मैंने। चावल में जो है छाछ डालते हैं, फिर उसे अच्छे से पहले उबालने के बाद छाछ डालते हैं और उसके बाद उसमें दूध डाल के खाया जाता है। मेरे फादर इन लॉ को बहुत पसंद है, तो उनके लिए बनाया है। फिर क्या है कि माधव, मेरा माधव देखिए कितना प्यारा लग रहा है आज, लग रहा है ना। उसे भी हमने खाना खिला दिया है। मेरे माधव के लिए हाय लिखना, बहुत अच्छा लगेगा मुझे। तो अभी काम स्टार्ट करते हैं। हाँ, कृष्णा क्या कर रही है वो भी देखिए। कृष्णा देख, सब बुला रहे। उसकी एग्ज़ाम आ रही है 10 मंथ से, तो वो भी पढ़ाई में फोकस कर रही है। बाहर देखिए धूप कितनी है, मेरा फेस भी नहीं दिख रहा, इतनी धूप है बाहर। मेरे प्लांट्स सारे बिगड़ रहे हैं, पर अभी उसके लिए मैंने कुछ टाइम नहीं मिला है। अभी देखती हूँ, कल संडे है, कल ट्यूशन की छुट्टी है, तो कल मैं वो सारा काम निपटा लूँगी। और अभी क्या है, सब जो बर्तन वगैरह है वो काम स्टार्ट कर देती हूँ। वो सब काम करने के बाद मैं आपको मिलती हूँ, ठीक है? तब तक मेरी वीडियो में बने रहिएगा। अभी प्याज काट ली है, तो जो हम भात है ना वो बनाएंगे, यानी जो चावल बचे हैं रात की, उसे थोड़ी दाल के लिए रखेंगे और थोड़ा ये जो प्याज डाल के अच्छे से बना देंगे तो बच्चे खा पाए। मेरा तो खाना है नहीं, वरना मैं ही खा लेती, उनके लिए कुछ अच्छा बनाती हूँ। फेंक भी नहीं सकते ना, क्योंकि बिगाड़ना अच्छा नहीं लगता। एफएम चालू है साइड में, बंगला नंबर 105, जरूर से सुनिएगा, बहुत अच्छा है। हम लोग कितने दिन से सुन रहे हैं और रात को फिर है ना हम मोबाइल में भी फिर से दे सुनते हैं, बहुत अच्छी कहानी है। तो चलिए ये चावल बना देते हैं। देखो मर्डर मिस्ट्री स्टार्ट हुई ना, ये भाग के सुनने के लिए चली आएगी। अब यहाँ पे चेयर लगा के बैठेगी और ये मर्डर मिस्ट्री भी सुनेगी। कृष्णा को खाने के लिए दे दिया है, उसे बहुत भूख लगी है, तो वो ही खा रही है। वघारेला भात, શું કહેવાય हमारे वघारेला भात, आप में क्या बोलते हैं बताना। और ये देखिए सब कुछ थोड़ा थोड़ा है। जयेश तो टिफ़िन लेके चले गए हैं। इसमें पूड़ियाँ बची हैं, तो वो भी थोड़ी है, जैसे कि 4-5 पूड़ियाँ बची हैं। तो ये बचा हुआ खाना फेंकने से अच्छा है कि कुछ और बना के खाया जाए। थोड़ा थोड़ा करके सब लोग खा लेंगे। अब हम बर्तन मांजने के लिए जाएंगे। अब ये सारे बर्तन, ये सब मैं बाहर लेके बैठने वाली हूँ। थक जाते हैं ना, पैर दुखते हैं,
और वैसे भी कल 3:30 से मैं चालू हुई थी काम करना, तो बहुत लेट तक वो काम करती रही थी, तो मेरे पैर भी दर्द हो रहे हैं। कपड़े भी देखिए, सारे कपड़े वॉश करने बाकी है, जो वाइट कपड़े हैं। तो अभी मैं ये जो सारा काम जो है, मंदिर के बर्तन अलग करूँगी, और ये सब मंदिर के कपड़े हैं वो भी अलग से धोऊंगी। सब प्लांट्स भी देखिए, इतने धूप आ रही है ना कि सारे बिगड़ रहे हैं। ये देखिए, कुछ कर नहीं पा रही हूँ, धीरे धीरे से करूँगी। तो चलिए अब बर्तन निकाल के काम स्टार्ट करती हूँ। I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only the best, I'm lonely, but damn, I'm going to win. I don't want no fake love, I want the real stuff, everybody listen up, cause I'll only say it once, I'm gonna show you all the path, if you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, working hella. पूरा किचन क्लीन कर लिया है। वैसे भी सैटरडे को मेरा ये रूटीन होता है कि किचन क्लीनिंग होता है, तो अभी मैंने सारा किचन वॉश कर दिया है अच्छे से। FM 93 तो स्टार्ट ही होता है मेरा, जब भी काम करो तो वो तो मैं स्टार्ट कर देती हूँ। आज मैंने इसे भी साफ़ कर लिया, और अब करेंगे सारे बर्तनों की सफाई, कपड़े धोएंगे। ये सब फिनिश होने के बाद कंटिन्यू रहेंगे, ठीक है, बाद में मिलते हैं, क्योंकि हाउसमेट है नहीं, ऐसा है कि नहीं खुद ही करना है, खुद का काम है, कोई आने वाला है नहीं, तो बस अभी काम स्टार्ट कर रहे हैं। Show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah, rises like the sun, yeah, fatal like a gun, shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. मंदिर के बर्तन सारे घिस दिए हैं। आज पूर्णिमा है, तो आज शाम को प्रसाद भी बनेगा। और ये सारे बड़े बड़े तपले, ये सब मैं अभी रात को इसे अच्छे से रखूँगी। अभी 5 बजे ट्यूशन के बच्चे आएंगे सब, तो ये सब करने बैठूँगी ना तो मुझे आराम नहीं मिलेगा, थोड़ा तो रेस्ट लेना पड़ता है भाई। बाहर का भी क्लीनिंग अच्छे से हो गया, क्या धूप इतनी सारी है ना कि सारा सूख जाता है। अब बस वाइट कपड़े रहे हैं, वो ब्लीचिंग में वॉश करने हैं, तो वो मैंने भिगो के रख दिए है। शाम को ब्लीचिंग मशीन चालू कर दूंगी, क्योंकि देखिए धूप कितनी सारी है। कपड़े यहाँ पे सुखा दिए, मंदिर के हैं ना, तो प्लांट्स को धूप भी मिलेगी। और ये देखो अभी विसर्जित किया था वो पानी ऐसे कैसा है, और ये मंदिर के कपड़े सारे रख दिए हैं। जो वाइट कपड़े हैं वो ब्लीचिंग में वॉश करने हैं। ये सारे कपड़े सुबह धोए थे, रेगुलर कपड़े। आज बारिश हो रही है, उस वजह से ट्यूशन में ज़्यादा बच्चे भी नहीं आए, बस 2-4 जन आए हैं। तो आज ज़्यादा पेपर का टेस्ट था, तो वो लोग अपनी टेस्ट दे रहे हैं। टाइम होगा तब तक वो लिखेंगे, फिर जब फिनिश होगा वो लोग चले जाएंगे। बाहर भी देखिए एटमॉस्फेयर कितना अच्छा लग रहा है। दोपहर को बहुत गर्मी थी, अभी बारिश आ रही है, स्टार्ट ही है बारिश, थोड़ी थोड़ी आ रही है। नीचे पानी देख सकते हो आप। अभी इतने सारे कपड़े हैं, उससे अच्छे से फोल्ड करने हैं। ये सारे हैं वो मंदिर के हैं। अभी ये सारी बर्तन इसमें रखेंगे बाल्टी में, और फिर जहाँ पे रखते हैं वहाँ पे रख दूँगी। और आज पूर्णिमा है, तो भगवान का प्रसाद भी बनाना है। कृष्णा की कल टेस्ट है, तो वो रीडिंग में ध्यान रखिए, अभी रीडिंग कर रही है। अभी सारे मंदिर का सामान है वो यहाँ पे रखेंगे और पूजा की तैयारी करेंगे।